Okay, let's start reading. My cat. My cat. Cat बिल्ली. My मेरी बिल्ली. My cat. 3 times मेरे साथ इसको बोलेंगे. My cat. cat. My cat. Words to know. वर्ड्स देख लेते हैं जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं. कैच पकड़ना. टू टेक एंड होल्ड समथिंग दैट इज़ मूविंग. कोई चीज़ जो भाग रही हो उसको पकड़ना. जैसे कैट भाग रही होती है उसको पकड़ते हैं ना. फर सॉफ्ट थिक हेयर जो कवरिंग होती है कैट के ऊपर. फर होती है एक हेयर की, उसको फर बोलते हैं जो सॉफ्ट हो. आपने कैट को कभी टच किया कैसे सॉफ्ट होती है. हंट्स चेजेस अदर एनिमल्स फॉर फूड. जब कैट्स जो हैं वो फूड के लिए, या आपने देखा है कि वो माइस के लिए पीछे पीछे भागती हैं ना, चूहे को पकड़ने के लिए या किसी भी चीज़ को, छोटे कीड़े मकोड़ों को खाने के लिए, तो उसको कहते हैं हंट करना, शिकार करना, चेज़ करना, पीछे पीछे भागना. स्मार्टर जो इंटेलिजेंट हो, बहुत स्मार्ट हो, और जो क्लीनर और टाइडियर हो, अच्छा हो, उसको भी स्मार्ट कहते हैं. ओके, अगेन इन वर्ड्स को मेरे साथ रीड करेंगे. कैच, फर, हंट्स, स्मार्टर. My cat. Catch, fur, hunts, smarter. Now let's start reading. आज हम फर्स्ट स्टैंजा रीड करेंगे. ओके. I have a cat. I have a cat. His name is Rish. His fur is white and he likes fish. आई हैव अ कैट. मेरे पास एक कैट है, मेरे पास एक बिल्ली है. हिज नेम इज़ रिश. उसका नाम क्या है? रिश. हिज फर इज़ वाइट. जिसकी जो फर है, जो हेयर्स हैं, वो वाइट हैं. एंड ही लाइक्स फ़िश. और उसको क्या खाना पसंद है? फ़िश खाना पसंद है. इस स्टैंजा को मेरे साथ 3 टाइम्स रीड करना है. आई हैव अ कैट. डिफ़िकल्ट वर्ड्स को अंडरलाइन करते जाएंगे जैसे क्लास में हम करते हैं. हिज नेम इज़ रिश. His fur is white and he likes fish. यहाँ पे आप मार्क भी डालेंगे. यहीं तक आपने इसकी 3 से 4 टाइम्स रीडिंग करके और रिकॉर्ड करके मुझे सेंड करनी है. ओके, पहले मेरे साथ करें, फिर इसको रिकॉर्ड करके मुझे सेंड करें. आई हैव अ कैट. हिज नेम इज़ रिश. हिज फर इज़ वाइट एंड ही लाइक्स फिश.